बाबू कौन याद कर रहा है तेरे को? हाँ, कौन याद कर रहा है? बहुत हिचकी आ रही है तेरे को। कौन याद कर रहा है? नाना नानी दादा मामा मामी कौन? हाँ, कौन कौन याद कर रहा है बाबू? ओ, कौन याद कर रहा है? हाँ, अभी तो जब से वीडियो बना रहा हूँ एक दो बार आया। मतलब सबका ले, नाना मामा नानी काका मौसी सबका नाम ले लिया तो कोई ना कोई याद कर रहा होगा। हाँ, नहीं याद होगा तो घर पे नहीं चलेगा। सबका नाम ले लिया, इसकी चला गया जो भी याद कर रहा था। हाँ किरी, तू टिकटॉक स्टार बनेगा ना बाबू? चाइना माल है लेकिन टिकटॉक कोई लाइक नहीं करेगा। बाबू तेरा नया आईडी बनाता हूँ, रुक। चलो इसकी गई। हाँ गई इसकी। चलो, क्या बोल रहे? सोने नहीं देगा? हाँ, नहीं सोने देगा? डिस्टर्ब सिस्टर। नास क्या बोल रही है? अरे घोड़ा बेच के सो रही है। हाँ, तू क्या बोल रहा है बाबू? क्या बोल रहा है? ये देखिए, ये सब मोबाइल एक ऐसा यंत्र, इसको ले और खेल सोचा। हाँ, ले तेरे को मोबाइल ही की आदत दिलाएगा। ले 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 चल अब सो जा चुपचाप।